तो क्या हाल है भाइयों, ये जेब्रोनिक्स का एक सेट है। मैंने ऑलरेडी इसको ओपन कर लिया है। मैं सोचा इसकी प्रॉब्लम आपको भी बता देते हैं, कभी आपके साथ हो तो आप अपने हाथ ही सही कर सकते हैं। आप इसको सबसे पहले खोल लेते हैं। इसकी जो दिक्कत है इसमें, भाई बोल रहे हैं कि इसकी जो आवाज़ है वो बहुत ही कम हो गई, पहले जैसी थी वो अब वो ऐसी नहीं रही है। तो इसको निकाल लेते हैं। यह है इसका किट। 500 mAh की इसके अंदर बैटरी लगी हुई है 3.7 वोल्ट में। ये इसका स्पीकर। अब इसकी आवाज़ आपको सुना देते हैं। और इसमें SD कार्ड लगा दिया है। इसको ऑन कर लेते हैं। ये इसकी आवाज़ जो है फुल है। अब मैं आपके सामने इसमें ये इधर देखिए, यहाँ पे साउंड IC लगी हुई है इस जगह पे। इसके साथ में कुछ कैपेसिटर लगे हुए हैं। इन 1 2 3 कैपेसिटर लगे हुए हैं। इनको तीनों को शॉर्ट करना है। देखना है किस कैपेसिटर में जो शॉर्ट करने पे आवाज़ आपकी बढ़ रही है, वही आपको ध्यान देना है। तो चलिए देखते हैं। सॉन्ग प्ले कर लेते हैं। इससे कुछ नहीं हो रहा है, इससे भी कुछ नहीं हो रहा है। देखिए अब आपको करना क्या है, जिस कैपेसिटर पे आपकी जो वॉल्यूम है वो बढ़ रही है, उस कैपेसिटर को या फिर शॉर्ट कर देना है, उसको निकाल देना है या फिर निकाल के शॉर्ट कर देना है। आपका काम हो जाएगा पूरी तरीके से, आपकी आवाज़ जो है बढ़ जाएगी। ये थी आज की वीडियो भाई। आगे अगर आपको दिक्कत आती है तो आप खुद ही सॉल्व कर सकते हो। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। शॉर्टिंग मार देना है, यहाँ पे आपकी दिक्कत जो है वो ख़त्म हो जाएगी।